हरी भरी वादियों के बीच एक जंगल था। सुबह सूरज की किरणें उस पर पड़ती तो पूरा जंगल चमक उठता था। उसी जंगल में रहती थी एक नीली चिड़िया जिसका नाम था नीलू। नीलू बहुत ही सुंदर थी। उसके पंख नीले आसमान जैसे चमकते थे और उसकी आवाज़ इतनी मधुर थी कि सुबह की पहली किरण उसी की मीठी आवाज़ से शुरू होती थी। नीलू को अपनी आवाज़ पर इतना गर्व था। वह सोचती थी इस जंगल में मुझसे सुंदर और कोई नहीं है। लेकिन धीरे धीरे नीलू के अंदर कुछ बदलने लगा। एक दिन नीलू ने देखा कि एक मोर अपने रंगीन पंख फैलाकर नाच रहा है और सारे जानवर उसकी तारीफ कर रहे हैं। वाह मोर, क्या सुंदर पंख है तुम्हारे। यह सुनकर नीलू के दिल में एक हल्की सी चुभन हुई। उसने अपने आप से कहा, मेरे पंख भी तो सुंदर हैं, फिर सब मोर की ही क्यों तारीफ करते हैं। कुछ दिनों बाद उसने देखा तोता पेड़ों पर बैठकर मीठी आवाज़ में बोल रहा था और सब उसकी बातों पर हंस रहे थे। नीलू के मन में फिर वही विचार आया। उसने सोचा, तोता तो बस बोलता है लेकिन मैं तो गाती हूँ, फिर सब उसे क्यों पसंद करते हैं। धीरे धीरे नीलू का मन जलन से भरने लगा। अब वो गाना गाती भी थी तो मन में सिर्फ यही सोचती थी, मुझे मोर से भी अच्छा गाना है, तोते की तरह आकर्षित करना है। लेकिन जितना वो कोशिश करती उसका गाना और भी बेसुरा होता जा रहा था। नीलू अब अपने आप को बदलने लगी थी। उसने मोर की तरह नाचने की कोशिश की, तोते की तरह बोलने की कोशिश की, पर ना वो मोर बन पाई और ना ही तोता। धीरे धीरे उसने गाना बंद कर दिया। वो अपने पेड़ पर चुपचाप बैठी रहती, दूसरों को देखती और अपने मन में सोचती, हर कोई मुझसे अच्छा है, बस मैं ही सबसे दुखी हूँ। एक दिन जब बारिश आई, पूरे जंगल में उत्सव का माहौल था। हर जानवर, हर पक्षी नाच रहा था, पर नीलू अपने घोंसले में चुपचाप दुखी हुई थी। उसी समय एक तितली उड़ती हुई आई। उसने पूछा, अरे नीलू, तुम यहाँ अकेले क्यों बैठी हो? हर कोई तो बारिश का आनंद ले रहा है। नीलू ने अपनी भारी आवाज़ में कहा, मुझे अब यह सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती। तितली, हर कोई मुझसे बेहतर है, मोर, तोता या गिलहरी, सब। तितली मुस्कुराई और बोली, क्या तुमने कभी देखा है कि मैं चिड़िया बनने की कोशिश करती हूँ या मोर मेरी तरह उड़ने की? नीलू हैरान रह गई। फिर तितली बोली, हर किसी के अपने रंग, अपनी खूबसूरती होती है। नीलू, अगर तुम दूसरों से जलोगी तो खुद अपनी रोशनी को बुझा दोगी। उस रात नीलू सो नहीं पाई। बारिश रुक चुकी थी, आसमान में चांद खिला था। नीलू अपने घोंसले पर बैठकर झिलमिल करती हुई सितारों को देख रही थी। उसने सोचा, मैं कितनी मूर्ख थी। मोर, तोता सब अपने आप में खुश हैं और मैं तो अपने आप को ही भूल गई थी। अगली सुबह जब सूरज निकला, नीलू ने काफ़ी दिनों के बाद गाना गाया। उसका गाना इतना मधुर था कि पूरा जंगल सुनने आ गया। उसका गाना सुनकर मोर ने कहा, अरे नीलू, तुम्हारा गाना तो आज बहुत ही सुंदर है। और तोते ने मुस्कुराकर कहा, लगता है हमारी नीलू वापस आ गई है। नीलू मुस्कुराई, हाँ, अब मैं सिर्फ नीलू हूँ। अब किसी और जैसे बनने की मुझ में इच्छा नहीं है। अब नीलू हर सुबह गाती थी अपने पूरे दिल से। वो दूसरों की खुशियों में शामिल होती और उनके हुनर की तारीफ करती। धीरे धीरे उसकी आवाज़ उस जंगल की पहचान बन गई। नीलू ने समझ लिया, जब तक तुम दूसरों की मुस्कुराहट में खुश नहीं होते तो तुम्हारा अपना दिल नहीं मुस्कुराता। दूसरों से मत जलो, क्योंकि जब तुम जलन में जलते हो तो सबसे पहले तुम्हारा अपना सुख राख बन जाता है। हर किसी में कुछ अलग होता है, बस अपने अंदर की रोशनी को पहचानो। अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी है तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।